हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बाहर जा रहे हैं बर्ड को लेकर के आउटिंग गार्डन में। सी, एक बर्ड और दूसरा एक सो रहा है और एक बैठा हुआ है और हम लोग जा रहे हैं गार्डन। हमारे घर के थोड़ा पास में ही है गार्डन। तो ये दोनों बिल्कुल रेडी हैं, एक आराम फरमा रहे हैं, एक बैठे हैं क्यूरियोसिटी के साथ में। कहाँ आज हम जा रहे हैं, पहली बार घर से आने के बाद पहली बार घर के बाहर जा रहे हैं, कहाँ घूमने जा रहे हैं। सो दे आर वेटिंग। ही इज नाउ ग्रोन अप, ही इज ए ग्रोन अप मैन, बट वी आर प्रेडिक्टिंग लाइक ही इज ए maybe he is a male and this one is female because his neck is very long, and round head, it seems big head. Yes. And this parrot has a small head and very short neck, so we are predicting like it is a female parrot, this one, and this one is male. Because of this reason, maybe we are wrong. Sure, we'll wait till that time. Okay. हम लोग यहाँ आए हैं बाहर अपने पैरेट के साथ में घूमने। गार्डन है पास में, उसी में देखिए यहाँ पे एक एरोप्लेन भी जा रहा है, इजीली यू कैन सी। और हम लोग जा रहे हैं एक गार्डन में, यहाँ पे डस्टबिन बना हुआ है। ये बाहर है, पैरट को थोड़ा आउटिंग कराने निकले हैं। देखिए यहाँ पे कितने सारे डेट्स लगे हुए हैं। सी, लॉट्स ऑफ डेट्स। इट्स नाउ गोइंग टू बी राइट सून। हियर वी आर। सो वी अराइव्ड हियर. So we are here in the garden. You can see, my friends, it's a beautiful garden. Maybe और तो पंख फैला रहा है, पंख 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 पंख। ये हमारे बड्डू गार्डन में, पार्क में आए जी, पार्क में घूमने आए हैं। इनको बाहर निकाला जा रहा है। लेट्स सी ये उड़ के जाते कि नहीं जाते। कम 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 हो सकता है खुला आसमान देख के उड़ने की कोशिश करे आजा, घूमी करने और चले भी जाए, आजा। वापस ना आए। लेट्स सी क्या होता है। देखो एक बड्डू को अभी हमने रखा, वो देखो पैर के नीचे घुस गया। अरे इतना खुला जगह पे लाए तो तुम पैर के नीचे घुस गए। देखो दूसरा भी पैर के नीचे। पैर के नीचे घुसना। तो ये कोना ढूंढते रहते हैं हमेशा। सी, विशु दूर। उनको ट्रेनिंग देने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग कि वो लोग उड़ सके। दोनों बच्चे ऐसे चिपक जाते हैं ना, दोनों को बहुत प्यार चाहिए, बस प्यार प्यार चाहिए इनको। ऐसे सहलाते रहो, उनको अच्छा लगता है। देखो कैसे चिपके रहते हैं, उड़ भी नहीं रहे। चांस मिला है कि उड़ जाए, भाग जाए, तब भी नहीं जा रहे, यहीं यहीं हमारे चिपके हुए हैं। लेट्स सी, लेट देम एंजॉय। योयो योयो ट्वीटी, योयो ट्वीटी, योयो घूमो ना, पूरा खुला आसमान है, घूमो ट्वीटी।